हेलो दोस्तों, अगर आपके घर में बच्चे हों जिनकी उम्र 5 साल या 5 साल से कम होती हो, जिनको ये परेशानियां होती हों, जैसे खांसी हो गया, जुकाम हो गया, गले में खराश हो गया या गले में दर्द हो गया या सूखी खांसी हो गया, इन सभी परेशानियों से आप काफ़ी परेशान हैं, तो आपको आज एक सिरप का नाम बताऊंगा जिसका नाम टेक्सिलिक्स है। दोस्तों, टेक्सिलिक्स सिरप को एबोट हेल्थ केयर द्वारा निर्मित किया जाता है। दोस्तों, इस सिरप का डोजेज अगर बच्चा 5 साल का हो तो उसे 5 ml करके दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम या चिकित्सक द्वारा बताए गए परमानुसार इस दवा को देना है। दोस्तों, इस दवा के यूज से ये सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी।